ये देखिए, अच्छा भला बिस्तर है नीचे, बट ये देखिए रात के 3:30 बजे इस कुत्ते को चैन नहीं है। ये चाहता है कि मैं इसके साथ सो। कहाँ सोना है? बेड पे? तेरे पास भी तो इतना बढ़िया बेड है, वहाँ सोना। वहाँ नहीं सोएगा? है जैक सो रहा है ना। देखो गाइस इसकी बदमाशियाँ देखो। और ये चाहता है कि मैं इसे चढ़ाऊँ और ये सोएगा, इधर ही सोएगा ये। तभी मेरे घर वालों ने मेरा बिस्तर इन लोगों के साथ डाला है कि अपने कुत्तों के साथ तू ही सोया कर, ये हमें पूरी रात तंग करते हैं। आजा, आ ऊपर आ।